हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल एंटी टर्सिव डिकंजेस्टेंट के रूप में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल सूखी खांसी को दूर करने के पर्पज़ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या वर्क है, कौन कौन से रोगों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, किसे नहीं इस्तेमाल करना है, क्या नुकसान हो सकता है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है। 100 ml की पैकिंग होती है। 110 रुपए की प्राइस में पिफिजर कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन मिल जाती है, जो कि यह सिरप अल्कोहल फ्री है। इसके साथ ही साथ कोडिन फ्री सिरप यह है। बात करें कोरेक्स डीएक्स में क्या क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें दो कॉम्बिनेशन है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड कॉम्बिनेशन है, जो कि एक तरह का एंटीटसिव के रूप में बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। सूखी खांसी को खत्म करने के लिए काफी ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। यह डिकंजेस्टेंट के रूप में भी काफी फायदेमंद होता है। इसके अलावा यह नाक का जाम हो जाना, इसके अलावा रेस्पिरेटरी सिस्टम से सांस लेने में दिक्कत होना, इस तरह की प्रॉब्लम्स में इसे इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जो अगला कॉम्बिनेशन है क्लोरफेनारामाइन मिलेट, जो कि एक तरह का एंटी हिस्टामिन कॉम्बिनेशन है। इसका इस्तेमाल एलर्जिक रिनिटस के पर्पज में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ ड्राई कफ के पर्पज में इस्तेमाल करते हैं। सूखी खांसी होता है, कोल्ड जुकाम के पर्पज में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ गले में खराश होना, गले में दर्द होना, इस तरह का फीलिंग होता है या इस तरह की प्रॉब्लम होती है, तो यह इन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ इसके इस्तेमाल करने के बाद आपको थोड़ा बहुत नींद जैसा महसूस हो सकता है। इसके साथ ही साथ इसका इस्तेमाल ज्यादातर सूखी खांसी और गले में दर्द, गले में खराश होना, जुकाम होना, नाकों का जाम हो जाना, इन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल करते हैं। बात करें इसकी क्या डोज है, तो बच्चे की बात करें तो अगर 2 साल से 6 साल के बीच का बच्चा है तो उन्हें 1.25 ml की डोज में आप इसे दिन में 2 से 3 बार आप इसे दे सकते हैं। इसके साथ ही साथ 6 से अगर 12 साल का बीच का बच्चा है तो उसे 2.5 ml दिन में 3 बार इस्तेमाल करने के लिए दिया जा सकता है। इसके अलावा जो एडल्ट हैं 18 प्लस हैं उन्हें 5 ml दिन में 3 बार इस्तेमाल करने के लिए दे सकते हैं। इसे आप गुनगुने पानी में मिला करके हाफ कप मिला करके उसके साथ ही हाफ कप वाटर में मेडिसिन को मिला करके आप सिप करके पी सकते हैं। इस तरीके से आप इसे डोज ले सकते हैं। इससे आपको काफी ज्यादा जल्दी रिलीफ मिल सकता है आपकी प्रॉब्लम से। इसके लेते वक्त इस बात का जरूर ध्यान रखें कि इसके लेने के बाद आपको थोड़ी बहुत नींद आ सकती है। बात करें इसे कौन नहीं इस्तेमाल करे, अगर आपको किसी भी तरह क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको कोई मेडिसिन चल रहा है तो उस कंडीशन में इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा अगर आप बीपी पेशेंट हैं या आप शुगर के पेशेंट हैं तो उन सभी कंडीशनों में आप इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर फार्मेसिस्ट से जरूर कंसल्ट करें। नहीं तो अगर आप नॉर्मल व्यक्ति हैं तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आप शुगर पेशेंट हैं तो जरूर ध्यान रखें इस बात का कि आपको इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर फार्मेसिस्ट से जरूर कंसल्ट करें। या आप इनमें से कोई पेशेंट हैं तो आप इसे इस्तेमाल ना करें। नुकसान की बात करें तो इसका किसी भी तरह कोई नुकसान देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो नॉर्मल स्टेज पे वॉमिटिंग, पेट में दर्द होना, गैस, सर में दर्द होना, बहुत ज्यादा नींद आना, थकावट महसूस होना, इस तरह का अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आपको सूट नहीं कर रहा और यह आपको नॉर्मल स्टेज पे साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो यही था कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत